मेरे आका गैंग। हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। तो वो दिन आ गया और अभी हम जा रहे हैं होंडा सिविक गाड़ी लेने। आज का व्लॉग होगा होंडा सिविक गाड़ी लेने के लिए। तो मैं अभी मैच खेल रहा, तो मुझे पता लगा मेरे दादा वो होंडा सिविक गाड़ी लेने गए, तो मैंने भी सोचा व्लॉग बना लिया जाए। अभी हमारे पास मुबशिर बैठे मेरे को जाना पड़ेगा। सीन है, अभी आप मैच खेलो और हम गाड़ी लेकर आ रहे हैं। फाइनली गाइस अचानक से प्लान बना है गाड़ी का, मुबशिर, तो मैंने सोचा व्लॉग, मुबशिर ने बोले व्लॉग बनाओ। मुबशिर हाँ, तो व्लॉग बना लिया जाए यार। हसन साहब भी आ गए, देख सकते हैं आप। हसन होंडा सिविक हाँ। तो अभी हम जाएंगे शराब रोड, वहाँ से लाएंगे गाड़ी। बैल लेने कब से हटाई जा रहे हैं हम बशीर और हसन यार। ब्लॉग को फुल वायरल करना, आज का ब्लॉग बड़ा टैट होने वाला है। गाड़ी आई लिए पहले से मेरी हटा रहे हैं, क्या बोल रहे हैं सुनो। ये वाला टायर लगाया है, हो रहा है ये वाले टायर लगाना। पागल हो गया क्या, उड़ेगी वो, जंप पे जंप पड़े लगाने पड़ेंगे, ऊपर हो जाएगी। हाँ ठल्ला लेके जाएगा साथ को। हाँ सीढ़ी रखूँगा, चौकी नीचे रख के ऊपर चलना पड़ेगा। तो हाँ सन चलेगा मैं ऐसा शराब जानवर लेने चलेंगे यार। चल जानवर ही सही है, जानवर ले लेंगे। फाइनली गाइस अभी हम चलते हैं शराब बोर्ड की तरफ, मिलते हैं आपको रास्ते में। फाइनली गाइस दस्ती हमने गाड़ी पकड़ी और मैं गाड़ी पे बैठ चुका हूँ यार। देख सकते हैं कैमरा कितना अंधेरा सा आ रहा है यार, बेकार सा आ रहा है। सही है यार, मसला बन रहा है। तो अभी जो है हमारा शराब बोर्ड की तरफ का सफ़र शुरू हो चुका है। मेरे दादा बुआ जो हैं उधर बैठे हुए हैं साइड पे, और मेरे पापा जो है गाड़ी चला रहे हैं। सही है। और अभी हम तो यार गाड़ी का पेट्रोल देखने के बाद हम रुके पेट्रोल पंप पे और हमने पेट्रोल डलवा लिया। फाइनली गाइस यार अभी हम अपनी सेट लोकेशन पे पहुंच चुके हैं और अभी हमारी गाड़ी आएगी, उसका सौदा लगेगा। सही है, अभी हम अपनी जगह पे देख सकते हैं खड़े हुए हैं। तो अभी हमारी गाड़ी आएगी, सौदा लगेगा, फिर उसको हम जो है ना लेकर जाएंगे गाड़ी को। सही है, तो यार फिर वहाँ पे जाएंगे, व्लॉग का एंड भी वहीं पे ही करेंगे। सही है, आप लोग फुल सपोर्ट करो, अभी हमारे साथ रहो। सही है, अभी गाड़ी आती है और अभी हम उसका सौदा लगाएंगे। तो यार काफ़ी इंतज़ार करने के बाद हमारी जो है होंडा सिविक आ चुकी है। यार मेरा थोड़ा कैमरा जो है अंधेरा सा आ रहा है, तो ये ग्रीन कलर की हमारी होंडा सिविक आ चुकी है। अभी हम इसको सही तरह चेक करेंगे। चेक करने के बाद अभी हम देखेंगे, मेरे बाबा जो है अभी इसको सही तरह चेक करेंगे, देखेंगे कि इसमें कोई ख़राबी वराबी तो नहीं है। अल्लाह करे ना ही हो, क्योंकि हम इतने दिनों बाद जो है होंडा सिविक ले रहे हैं, तो अल्लाह करे ना ही हो। मैं तो यही बोल। तो अभी जो है मेरे दादा वो होंडा सिविक पे बैठ चुके हैं, उसका राउंड लगा के देख। तो यार हमने गाड़ी को जो है सही तरह देख लिया था, गाड़ी में बहुत फॉल्ट दिखे मेरे बाबा को। तो अभी हम करते हैं यहीं पर व्लॉग को एंड, मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। ओके, अल्लाह हाफिज़।